दुनिया में सब कुछ ठीक हो जाएगा अगर लोग एक दूसरे के बारे में नहीं बल्कि एक दूसरे से बोलना सीख जाए तो। आजकल दुनिया ऐसी हो गई है जब किसी की ज़िंदगी में नए लोग आ जाते हैं तो पुराने लोगों की अहमियत ही भूल जाता है। आंसू चाहे इंसान के हो या जानवर के हो, लेकिन ये बाहर तब ही आते हैं जब दिल में बेइंतहा दर्द होता है।